तो तुला एक टांगो का जुन धागाती थांबतो एक तुला गम्मत येते येडे ए याउने नाही ना ड्राइवर आहे बसून निघतो अब बोला ओके धारा वी पुनर्विकास प्रकल्पा संबंधात मी मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे आणि उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांना पत्र दिले आहे त्यांना आवाहन करू इच्छितो चांगला प्रकल्प है पण त्याचा अंमलबजावणीसाठी थोडी सावधानी यायची गरज आहे धारावीतला अजून सर्वे झाला आहे पात्र किती अपात्र किती त्याचं सर्वेक्षण होण्यापूर्वी राज्य सरकारचा धारावी पुनर्वसन प्रकल्प प्राधिकरणाने अपात्र लोकांसाठी वीस जागा याची मागणी केली आहे पासून जैसर चेंबूर असो तुमनगर असो बोरिवली असो आता वेगवेगळ्या ठिकाणी वीस जमिनीचे मोठे तुकडे पन्नास एकर शंभर एकर दोनशे एकर तिथे अपात्र लोकांसाठी भाड़े तत्वावर देना ची घर बे हि कल्पना है मज राज्य सरकार का अनुरोध एवडा है या ताटी जमीन संपादन करना ची घाई का अधिकारी दाखवत दा है मी प्रश्न विचारला होता धारावी पुनर्वसन प्रकल्पाला आपन पांच एकर जमीन चार लाख अपात्र लोक हा आकड़ा कुछ अजु तो सर्वेक्षण नहीं माला उत्तर पाठ कुछ बेज नहीं एक चांगला प्रकल्प है चांगली योजना है का एजट आहे भीति पसरव है सर्वे हो अपात्र लोकांसाठी ठिकाणी जमीन हस्तगत करण्याचे संपादन करण्यासंबंधीची कारवाई त्यावर तोप थांबवावी यामुळे तिथल्या स्थानिक लोकांमध्ये जसं मुलुंच्या लोकांमध्ये प्रचंड आक्रोश आहे अशा प्रकारचा आक्रोश फैलणार आणि धारावी पुनर्वसन प्रकल्पाची गती हे स्लो डाऊन होणार आहे आणि म्हणून मध्ये हात दोडून मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री प्रार्थना है कि धारावी पुनर्वसन प्रकल्प सर्वे पूर्ण अपात्र वीर जागा संपादित करना ची प्रक्रिया थी मजा आता दुसरा विषय उद्धव ठाकरे कांग्रेस वोट जिहाल आज मी अमरावती विधानसभा उदाहरण देते हजार चौबीस मध्य लोकसभा अमरावती विधानसभा नवनीत राणा मत राहुल गांधी कांग्रेस का बलवंत वनखेड़े मिला मत नवनीत राणा जमील कॉलोनी हाईस्कूल खोली क्रमांक तीन इतनी मत मिला ले? जीरो शून्य कांग्रेस से बलवंत वन खेड़े आठशे एक हाईस्कूल खोली क्रमांक एक नवनीत राणाला एक वोट राहुल गांधी कांग्रेस सातशे त्रियान उर्दू हाईस्कूल खोली क्रमांक दोन भाजप एक कांग्रेस आठ से कनिष्ठ महाविद्यालय भाजप एक राहुल गांधी काँग्रेस पाचशे तेरा हे छत्तीस बूथ मध्ये भाजपला या परिसरात एकशे सव्वीस मतं मिळाली छत्तीस बूथ मध्ये एकशे सव्वीस आणि राहुल गांधी काँग्रेसला पंचवीस हजार सातशे अठ्ठेचाळीस उद्धव ठाकरे आणि राहुल गांधी काँग्रेसचा विजय हे फक्त आणि फक्त वो जिहाद दादा है धारावी पुनर्वतन प्रकल्प अपात्र लोगों के लिए जमीन संपादन करने की प्रक्रिया लो डाउन करनी चाहिए मैंने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ नाथ सिंधे और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडनवीस जी को की है इस संबंध में लोगों में गलत फहमी पैदा हो रही है अभी तक धारा भी के पात्र अपात्र लोगों का सर्वेक्षण हुआ नहीं है लेकिन धारावी पुनर्वसन प्रकल्प के कुछ अधिकारी बदमाशी कर रहे हैं लोगों में भीती पैदा हो रही है मुंबई के बीच जगह पर 2000 एकड़ से ज्यादा जमीन संपादन करने की नोटिस प्रक्रिया इन अधिकारियों ने दिए जिसमें कुरला मात्रा पात्र लोगों का सर्वेक्षण हुआ नहीं है लेकिन धारावी पुनर्वसन प्रकल्प के कुछ अधिकारी बदमाशी कर रहे हैं लोगों में भीती पैदा हो रही है मुंबई के बीच जगह तो पर 2000 एकड़ से ज्यादा जमीन संपादन करने की नोटिस प्रक्रिया इन अधिकारियों ने दी है जिसमें मानकोट मुलुंड मालवनी चेम्बूर कांजूर मार्ग के लोगों का आक्रोश हमने देखा है मुंबई के बाकी जगह पर स्थानीय लोगों में आक्रोश पैदा हो उससे पहले प्रक्रिया रोकनी चाहिए पहले सर्वेक्षण करो आवश्यक जो जमीन होगी उनके संबंध में लोगों को विश्वास में लो और धारावी में अपात्र लोगों के लिए जो नियम लगेंगे वही मुंबई की बाकी बस्तियों में भी लगाने पड़ेंगे ये भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा और इसलिए अपात्र लोगों की जमीन प्रक्रिया तुरंत स्लो डाउन की जाए ऐसी मेरी प्रार्थना है वोट तो जिहाद अमरावती विधानसभा सबाँ। लोकसभा 2024 को चुनाव उद्धव ठाकरे और राहुल गांधी की कांग्रेस ने सिर्फ वोट जिहाद के कारण जीता अमरावती विधानसभा के में कुछ आंकड़े जमीन कॉलोनी हाईस्कूल खोली क्रमांक तीन भाजपा के नवनीत राणा को वोट मिले जीरो कांग्रेस बलवंत बरवा, वन रहे आठ सौ इकहत्तर जमीन हाईस्कूल खोली क्रमांक एक नवनीत राणा भाजपा एक वोट राहुल गांधी कांग्रेस सेवन हंड्रेड एटी थ्री ईशन उर्दू हाई स्कूल बीजेपी एक कांग्रेस एट हंड्रेड ईशन कनिष्ठ विद्यालय भाजपा एक कांग्रेस पांच सौ तिहत्तर तो इस परिसर के छत्तीस बूथ में भाजपा को एक सौ वोट राहुल गांधी कांग्रेस को पच्चीस हजार सात सौ वो ज्ञात के कारण कांग्रेस जीती राहुल गांधी जीते उद्धव ठाकरे जीते अब यह है ना उद्धव ठाकरे और राहुल गांधी का झूठ बोलने के 24 घंटे में किस प्रकार से अपनी हार को क्योंकि ईवीएम में इंटरनेट कनेक्शन ही नहीं होता है ईवीएम में मोबाइल कनेक्शन नहीं होता है तो मोबाइल फोन से ईवीएम हैक करना सिर्फ राहुल गांधी और उद्धव ठाकरे की हताशा का प्रतीक है हर एक ईवीएम अपने आप में स्वतंत्र है उसको कोई नेट कनेक्टिविटी नहीं है इंटरनेट नहीं है मोबाइल फैसे कोई कनेक्शन नहीं है ईवीएम अपने आप में प्रूफ है। ठाकरे और संजय राउत को मुंह दिखाना भारी पड़ रहा है क्योंकि वो रोज कहते कि नरेंद्र मोदी माजी प्रधानमंत्री हो जाएंगे अब खुद की इज्जत बचाने के लिए वो रोज उठकर एक नया झूठ

प्रात्यक्षित निवक आयोग ने पुनः एक स्पष्ट के प्रत्येक ईवीएम वेगड़ा है कुछ इंटरनेट कनेक्शन नहीं कुछ मोबाइल कनेक्शन नहीं कुछ सीम कार्ड तथा पद्धति तो नहीं मो मोबाइल द्वारा हेक करना हा मोबाइल द्वारा संजय राउत उद्धव गांधी जी बुद्धि हेक करना का हेक तो कार अस्थान ये दोगे करू शकता मोबाइल द्वारा किंवा कुठलाही द्वारा कोणताही ईव्हीएम हे होऊ शकत नाही राहुल गांधीचा उद्धव ठाकरे संजय राऊत गालावर किती थोबाडीत दिले ते साठी सुप्रीम कोर्टात गेले होते याचिका झाली होती आणि त्यात कोर्टाने फार स्पष्ट केलं

उद्धव ठाकरेला अरविंद सावंत मस्जिदीत जाऊन एफ एस आय वाढवून देव वा ही भाषण आठवत नाही का आणि उद्धव ठाकरे सांगावं त्या सगळ्या मुस्लिम मोहलात त्यांनी माझे हिंदू माता भगिनी म्हणून भाषणाची सुरुवात केली उद्धव ठाकरे यांनी ते मराठी भाषी हिंदी भाषी हिंदुत्ववादी लोकांची फसवणूक केली विश्वासघात केला आणि त्याच्यामुळे सगळ्या मुस्लिम मोहल्लात झिरो एक झिरो एक, एक भाजपला

दोन हजार एक लोकसभा अरविंद सावंत मे जीरो वोट एक वोट साढ़े आठ वोट इतने आठ से नौशे हजार कथे मशिदी उद्धव ठाकरे राहुल गांधी संजय राउत ने उन्हें ध्यान में आया कि बाला ठाकरे की पुण्याय से जो शिवसेना ने एक हिंदुत्ववादी भारतीय जो विचारधारा अपनाई थी वो एक नाथ के पास जा रही है इसलिए उद्धव ठाकरे उनके चेले अरविंद सावंत ने मस्जिदों में जाकर वहां के परिसर में जाकर हम मस्जिदों की एफ बढ़ा देंगे वोट जिया का अनुरोध किया और उसके कारण आप देखते हो उन सब मोहल्लों में दक्षिण मुंबई की बात करें तो भेंडी बाजार रोड पर 2019 में उद्धव ठाकरे के अरविंद सावंत को जीरो एक ढाई वोट मिले इस बात सात सौ आठ सौ मिले तो वोट जिया के कारण ही उद्धव ठाकरे की सेना और राहुल गांधी की कांग्रेस महाराष्ट्र में जीती तो।